आज मैं आप लोगों के साथ कुछ अलग रेसिपी शेयर कर रही हूँ, या फिर यूँ कहिए कुछ अलग रेमेडी, जिससे आपके गले की खराश, सर्दी, खांसी, जुकाम दूर हो जाएगा। इसके लिए मैंने अदरक को वॉश कर कर इसके ऊपर का छिलका निकाल कर इसे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम इसे 1 से 2 मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख लेंगे। एक बाउल में 2 टेबलस्पून शहद ले लेंगे, आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें ब्लैक पेपर पाउडर आधी छोटी चम्मच डाल सकते हैं। फिर इसमें अदरक के ठंडे टुकड़े डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे तो रेडी है हमारा अदरक का मुरब्बा। जब भी गले में खराश हो या फिर खांसी हो, आप इसे खा सकते हैं।